आर्क 630 डबल होल्डर वेल्डिंग मशीन, एनी इंक्वायरी प्लीज कॉन्टैक्ट यस। ये डबल होल्डर की वेल्डिंग मशीन है, एक साथ 2 लोग वेल्डिंग कर सकते हैं। अगर किन्हीं को ये वेल्डिंग मशीन का इंक्वायरी हो तो प्लीज़ कॉन्टैक्ट मी। डिस्क्रिप्शन में इसका कॉन्टैक्ट नंबर आपको मिल जाएगा, प्लीज़ कॉन्टैक्ट। इसमें ऑल ओवर इंडिया 1 ईयर का वारंटी भी मिलेगा आपको, और ये मशीन हैवी ड्यूटी वेल्डिंग मशीन है, तो प्लीज़ कॉन्टैक्ट मी।